हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। मेरा नाम विवेक माइकल और आपका मेरे इस चैनल में एक बार फिर से स्वागत है, विवेक माइकल ब्लॉग्स में। दोस्तों, मैं आज यही आपसे कहने वाला हूं कि क्योंकि एक नया ब्लॉग मैं लेके आ रहा हूं। कुछ देरी तो हुई है लेकिन बहुत इंटरेस्टेड ब्लॉग भी लेके आ रहा हूं और आप लोग ज़रूर देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टेड होने वाला है। और मैं इस वक्त महाराष्ट्र के नासिक ज़िले में हूँ। तो आइए हम नासिक के कुछ खास सफ़र पे लेके चलते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और नज़ारा इतना खूबसूरत होने वाला है ना, आप लोग देखकर एकदम चौंक हो जाओगे कि क्या भाई कितना बढ़िया ब्लॉग लाया। तो अंत तक ज़रूर बने रहिएगा। दोस्तों, मैं यही कहूँगा कि पूरे कॉन्फिडेंस के साथ आप लोग अगर एक बार लास्ट तक वीडियो देख लोगे ना, तो कसम से मज़ा आ जाएगा राजा। आप लोग घर बैठे सब कुछ खूबसूरती का नज़ारा देख सकते हो, प्रकृति का एकदम पूरा क्या खेल खेला है प्रकृति ने इस ज़िले के साथ। इतनी अच्छी अच्छी चीज़ें इस ज़िले में दिया है प्रकृति ने, तो आप सबको वहीं पे मैं लेके चल रहा हूँ। तो ठीक है दोस्तों, तो आप लोग मेरे साथ बने रहिएगा अंत तक। मैं आपका होस्ट एंड गोस्ट विवेक माइकल आपको सारे सफ़र का एंजॉय कराएगा। तो फ्रेंड्स, हम लोग अब अपने डेस्टिनेशन की तरफ चल रहे हैं और आप लोगों को अभी सफ़र का मज़ा दिलवाएंगे। क्या वीडियो निकाल रहे हो? सो फ्रेंड्स, हम लोग जा रहे हैं अभी, ठीक है। आप लोग ऐसे ही बस सफ़र का एंजॉय लीजिएगा। और हम लोग स्कूटी पे बैठ चुके हैं और कहाँ जा रहे हैं अभी अपन लोग? पैना 36 किलोमीटर 36 किलोमीटर दूर है इधर से, मेरे घर से। पैना हम लोग जा रहे हैं घूमने के लिए। ये रहा वैभव, ये रहा ओम और बीच में मैं आपका विवेक माइकल। वाह दोस्तों, देखिए कितना खूबसूरत नज़ारा है, कितना अट्रैक्टिव लग रहा है दोस्तों। देखने में एकदम दिल हरा भरा हो जा रहा है ऐसी हरियाली देख के दोस्तों। और दोस्तों वो देखिए पहाड़ कैसे खड़ा हुआ है आसमान में और बादल को चीरता हुआ ऐसे ही खड़ा है। तो आप लोगों को कैसा लगा दोस्तों? और आज हम लोग 3 जगह पे जाने वाले हैं और तीनों जगहों के बारे में आपको बताएंगे। पहले तो जा रहे हैं पहिने वाटरफॉल देखने, पहिना वाटरफॉल, उसके बाद त्र्यंबकेश्वर शिवलिंग देख। तो फाइनली दोस्तों, हम लोग पहिने वाटरफॉल पहुंच चुके हैं अपनी डेस्टिनेशन पे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे खतरा है, यहाँ पे जंगली जानवर भी मिल सकते हैं और हम लोग बिना किसी बकचोदी के आगे बढ़ना चाहते हैं। रिस्क तो लेना ही पड़ेगा भाई लोग, क्योंकि आप लोगों को नज़ारा जो दिखाना है। तो मैं इस वक्त देख सकते हैं हम लोग वाटरफॉल के बहुत ही करीब है भैया। वाटरफॉल के बहुत ही करीब आते हुए हम लोग भैया को देख सकते हैं, वाटरफॉल देख सकते हैं। फाइनली दोस्तों, हम लोग पहुंच चुके हैं अपने ट्रिप पे। सो फ्रेंड्स, यू कैन सी, वाओ, अमेजिंग। भाई ये व्यूज देखो यार, मेरे लाइफ का पहला ट्रिप है। मेरा भी भाई।
मैं लाइव में पहली बार ऐसा वाटरफॉल देख रहा हूँ। वैसे तो टीवी में बहुत बार देखा, लेकिन लाइव में ऐसा पहली बार देख रहा हूँ। सो फ्रेंड्स, हम लोगों ने आज वाटरफॉल घूम लिया, नहा भी लिया, बहुत मज़ा आया नहाने में यार। अब हम लोग वापस जा रहे हैं एक दूसरी जगह पे। किधर जा रहे हो हम अभी? त्र्यंबकेश्वर भोलेनाथ की मंदिर है ना उधर। बहुत मज़ा आया भाई लोग। आप भी एक बार ट्राई करो यार, इधर आओ। अगर कभी समय मिले तो मेरा ब्लॉग्स देखने का, तो ब्लॉग्स देखो और आ जाओ। पैनी वाटरफॉल करके इसका नाम है। और हाँ, अगर आप गूगल मैप पे ढूंढोगे पैनी वाटरफॉल महाराष्ट्र नासिक, तो आपको गूगल मैप पे भी मिल जाएगा, आप वहाँ से आ सकते हो भाई लोग। बहुत ही अच्छा इंटरेस्टिंग जगह है, बहुत ही इंटरेस्टिंग जगह है। आप एकदम रिलैक्स फील करोगे यहाँ पे। लोग जैसा आप लोग देख सकते हैं, हम लोग रील्स भी इधर ही बना रहे हैं और वापस हम लोग जा रहे हैं वाटरफॉल से त्र्यंबकेश्वर की तरफ, और बीच में रील्स भी बना रहे थे। ये देखो कैमरा है भैया। सो फ्रेंड्स, हम लोग अब निकल रहे हैं इधर से। देखो अभिषेक, अभी हम लोग किधर चल रहे हैं? अभी त्र्यंबकेश्वर जाएंगे। त्र्यंबकेश्वर शिवलिंग है उधर, भोले बाबा का। तो ये रहा त्र्यंबकेश्वर का द्वार। फाइनली दोस्तों, हम लोग त्र्यंबकेश्वर पहुंच चुके हैं। आप लोग देख सकते हैं वो रहा मुख्य द्वार त्र्यंबकेश्वर का। अंदर बहुत बड़ा मंदिर है दोस्तों, और मंदिर बंद है दोस्तों क्योंकि लॉकडाउन लगा है। लॉकडाउन के कारण से सब बंद पड़ा है, अंदर जा नहीं सकते, और लॉकडाउन का पालन तो करना पड़ेगा दोस्तों। और देखिए एकदम मेले की तरह यहाँ पे लगा है, सारी दुकानें खुली हैं, बाहर से दर्शन कर सकते हैं, अंदर जा नहीं सकते। और पूरा बोले तो नज़ारा इतना खूबसूरत है, श्रद्धालु यहाँ पे बहुत आते हैं। एकदम मस्त नज़ारा है दोस्तों, देखेंगे आप भी एकदम खुश हो जाएंगे, बस दर्शन नहीं कर पाएंगे। ब्रह्मगिरी पहाड़ यही है। ये ब्रह्मगिरी पहाड़ है भाई लोग, त्र्यंबकेश्वर में है जो। और उधर देखो बहुत छोटे छोटे लोग दिख रहे हैं, उधर चढ़ रहे हैं, पहाड़ के ऊपर जाने की कोशिश कर रहे हैं, वहाँ का नज़ारा देखने की। और घूमने के बाद अब हम लोग नाश्ता करने जा रहे हैं। इधर देखो वैभव, अभिषेक और कृष्णा बैठे हैं, मेनू देख रहे हैं, जो मंगाना है मंगाएंगे और खाएंगे हम लोग। फ्रेंड्स, हम लोगों ने त्र्यंबकेश्वर घूम लिया, दर्शन भी कर लिया दोस्तों बाहर से ही, और अब हम लोग जा रहे हैं अंजनेरी के पहाड़ पर। अंजनेरी जी फ्रेंड्स, ये रहा अंजनेरी का पहाड़। हम लोग आ चुके हैं अंजनेरी के पहाड़ पे। फाइनली फ्रेंड्स, हम लोग आ चुके हैं अंजनेरी। पहाड़ पे तो नहीं जा पाएंगे क्योंकि बहुत ऊंचा है, जाने में 3-4 घंटे लग जाएंगे चढ़ने में। ऊपर चल के आपको दिखाते हैं हम लोग। जय पवन पुत्र हनुमान की जय। फाइनली फ्रेंड्स, ये रहा बजरंगबली का मंदिर। गेट बंद है, अंदर हम लोग जा नहीं सकते। वो रहा इनका पहाड़ तो वो है, बट मंदिर इधर ही बन गया है ताकि ऊपर चढ़ने में श्रद्धालुओं को कोई दिक्कत या परेशानी ना हो। फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही रहा। आज तक मतलब जो भी आपने शेयर किया हो आप लोगों ने देख लिया होगा, और आशा करता हूँ आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा ये ब्लॉग्स मेरा। और अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना, कमेंट में जरूर बताना कि कैसा लगा ये नज़ारा। क्या मैं आगे ऐसी वीडियोज़ लाता रहूँ कि नहीं लाता रहूँ, आप लोग कमेंट में ज़रूर बताना। और अगर आप इच्छुक हैं यहाँ पे आने के लिए, घूमने के लिए, तो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, पता होता सब कुछ बता। अगले वीडियो में हम आपको कुछ और भी इससे भी बेटर चीज़ दिखाएंगे। तब तक के लिए बने रहिए हम हमारे ब्लॉग से।